इस साला दिन पे दिन बिगड़ते जा रहा है साला। डर भय बोल के तो है ही नहीं, हमारे सामने कहीं नहीं बना रहा। आज साला एकरे से सवाल करते। अरे हाँ बे, हाँ सर, बता तो रे, सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी का नाम कौन सी है रे? सर हाथी। अरे साला बगड़ा, हाथी है रे? कौन सी करता है रे तेरा बाप? सर मेरे पापा दाऊद का गैंग का शूटर है सर। अच्छा बच्चा लोग लिखो, सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी हाथी होता है।